हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए YouTube पर इस चैनल को सब्सक्राइब करें। इतना सुस्त ऐसा लगे कि बाला झगड़ा है। मैं पहली बार नहीं आ रहा हूँ, मैं आ चुका हूँ एक बार मदरसे के जलसे में। बड़ा कामयाब प्रोग्राम हुआ था, हमारे भाई साहब हजरत पेश थे। मैं मतलब पढ़ रहा हूँ, मुलाहिजा करें, लगे कि बाला झगड़ा है कि खुदा का फज़्ल मदीना ये बालत को करम की राजधानी है। मदीना तैयबा लुत्फो करम की राजधानी है। बहुत अच्छे भाई, जिंदाबाद जिंदाबाद। मदीना तैयबा लुत्फो करम की राजधानी है। जी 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 जी, फूल चढ़ाने दीजिए, चादर नहीं चढ़ाई जी जी। नकीब साहब फरमा रहे फूल चढ़ाने दीजिए, चादर नहीं चढ़ेगी। चादर चढ़ जाएगी तो मजावर आप ही को बनना होगा। चार मैं बहुत जल्द आपके करीब होना चाहता हूँ और आपको अपने करीब करना चाहता हूँ। जरा सा आप मुस्कुरा कर बोलिए, मदीना तैयबा लुत्फो करम की राजधानी है। और फलक यहाँ भी हुक्मरानी है, वहाँ भी हुक्मरानी है, वहाँ भी हुक्मरानी है। मदीना तैयबा लुत्फो करम की राजधानी है। एक और मतलब उलमाए किराम से खुसूसियत के साथ, क्योंकि उलमाए किराम ही दुआ दे सकते हैं इस मतले में, आपसे मैं उम्मीद फिर भी रख रहा हूँ, मुलाहिदा करें। जिधानी है कि हदीस से मुस्तफा किए मुकम्मल तरे जमानी है। ये हमारे दाएं तरफ के लोग बोल रहे हैं, देख लीजिए जरा आप भी बता दीजिए कैसे बोला जाता है। उलमाए किराम भी मुस्कुरा रहे हैं कि हदीस से मुस्तफा किए मुकम्मल तरे जमानी है। शराबे कद्र जाम जामे बनेरा
अल्लाहुम्मा सल्ली अला। दरूद शरीफ जोर से पढ़िए, जरा झूम कर पढ़िए। अल्लाह रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनु इबादु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रात अभी मुहर्रम में मैंने कलाम पढ़ा था, जिसको शायद आपने नेट के जरिए सुना होगा, नहीं तो मैं भी पढ़ रहा हूँ, हुक्म हो रहा है। और आप थोड़ा सा सुस्त नजर आ रहे हैं, इसलिए मैं खुलकर आपके सामने नहीं आ पा रहा हूँ। जरा सा आप अपने अंदर बेदारी का मुजाहरा फरमाएं। हमारे भाई मकसूद साहब ने बड़ी मेहनतों के साथ आज का ये प्रोग्राम सजाया है। अगर आप सोच रहे हैं कि ये मकसूद साहब का प्रोग्राम है तो आप खामोश रहिए, बैठे रहिए, सो जाइए, हम आपको कुछ नहीं बोलेंगे। लेकिन अगर आप ये चाहते हैं कि ये मकसूद का प्रोग्राम नहीं, मेरे नबी का जलसा है, आप चाहते हैं कि मेरे नबी का जलसा है, तो हर आदमी बोलना शुरू कर देगा यहाँ से इंशाअल्लाह। मैं पढ़ता हूँ, मुलाहिजा करें कि ऐ ज़ैनब के भाई। नहीं, जो उम्मीद आपसे अभी तक आप मुस्कुरा नहीं रहे, जरा मुस्कुरा कर बोलिए। इधर कम लोग हैं लेकिन कुर्सी पे हैं तो आपका मर्तबा जरा बढ़ा हुआ है, इसलिए आवाज भी आपकी बढ़ जाए कि ऐ ज़ैनब